जन्म जन्म मुनि जतन कराही, अंत राम कहे आवत नाही। जासु नाम बल शंकर कासी, देत सबहि समगति अविनाशी। मुनिगण जन्म जन्म में प्रत्येक जन्म में अनेकों प्रकार का साधन करते रहते हैं, फिर भी अंतकाल में उन्हें राम नहीं किया आता। उनके मुख से राम नाम नहीं निकलता। जिनके नाम के बल से शंकर जी काशी में सबको समान रूप से अविनाशिनी गति मुक्ति देते हैं। मम लोचन गोचर सोई आवा, बहुर के प्रभु असबा बने ही बनावा। वह श्री राम जी स्वयं मेरे नेत्रों के सामने आ गए। हे प्रभु, ऐसा संयोग क्या फिर कभी बन पड़ेगा। सो नयन गोचर जासु गुण नित नेति, कहे श्रुति गावहीं। जिति पवन मन गो निरस करे, मुनि ध्यान कबहु कपावहीं। मोहि जाने अति अभिमान, बस प्रभु कहे ओ राखो शरीरही। अस कवन सटहट काटि, सुर तरु बारी करहि बबूरही। श्रुतियाँ नीति नीति कहकर निरंतर जिनका गुणगान करती रहती हैं तथा प्राण और मन को जीतकर एवं इंद्रियों को नीरस बनाकर मुनिगण ध्यान में जिनकी कभी क्वचित ही झलक पाते हैं, वे ही प्रभु साक्षात मेरे सामने प्रकट हैं। आपने मुझे अत्यंत अभिमानवश जानकर यह कहा कि तुम शरीर रख लो, परंतु ऐसा मूर्ख कौन होगा जो हठपूर्व कल्प वृक्ष को काटकर उसके बबूर के बाढ़ लगावेगा। अर्थात पूर्ण काम बना देने वाले आपको छोड़कर आपसे इस नश्वर शरीर की रक्षा चाहेगा। अब नाथ करे करुणा बिलो, कहूँ देहु जो बर मांगहु। जेह जोनि जन्मो कर्म बसत है, राम पद अनुरागहूँ। यह तनय मम सम विनय, बल कल्याण प्रभु लीजिए। गहि बाह सुर नर नाह, आपन दास अंगद कीजिए। हे नाथ, अब मुझ पर दया दृष्टि कीजिए और मैं जो वर मांगता हूँ उसे दीजिए। मैं कर्मवश जिस योनि में जन्म लूँ वहीं श्री राम जी के चरणों में प्रेम करूँ। हे कल्याणपद प्रभु, यह मेरा पुत्र अंगद विनय और बल में मेरे ही समान है, इसे स्वीकार कीजिए। और हे देवता और मनुष्यों के नाथ, वहाँ पकड़कर इसे अपना दास बनाइए। राम चरण दृढ़ प्रीति करे, बालकीन तनु त्याग। सुमन माल जिमि कंठ ते, गिरत न जानई नाग। लखन सिया रामचंद्र शंकर हरि ओम। जय जय भोलेनाथ, जय जय गौरी माँ। श्री राम जी के चरणों में दृढ़ प्रीति करके बाली ने शरीर को वैसे ही आसानी से त्याग दिया जैसे हाथी अपने गले से फूलों की माला का गिरना न जाने।